हाय, जय माता दी। दिस इज़ कविता बख्तियानी। आज हम बनाएंगे चीज़ी बर्ड्स नेस्ट पॉप्स। यस, ये छोटे छोटे साइज़ में मैंने बनाए हैं। साइज़ आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं, पर ये छोटे छोटे बहुत प्यारे लगते हैं, इसका नाम इसीलिए पॉप्स रखा है। सो इसके लिए हमें क्या चाहिए वो देखते हैं। इसके लिए हमें चाहिए बॉइल्ड एंड मैश्ड पोटैटो, कॉर्नफ्लोर, सॉल्ट, रेड चिली पाउडर। और बॉयल कॉर्न में हमने सॉल्ट डाल के थोड़ा सा बॉयल कर लिया है, फिर उसे ग्राइंड करेंगे ग्रीन चिल्ली के साथ। सो लेट्स स्टार्ट। अगर आपको मेरी डिशेस अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। अब हमने तैयारी शुरू कर दी है। अभी बॉयल कॉर्न को हमने ग्रीन ऑनियन के साथ और ग्रीन चिल्ली के साथ ग्राइंड कर लेना है, और चीज़ ग्रेट कर दी है। इन सबको फिर हमने मिक्स कर देना है एक साथ, बॉइल्ड कॉर्न को, पोटैटो को और चीज़ को। ये हमारा स्टफ़ रेडी हो जाएगा। उसके बाद हमने सेवियों को हाथ से बहुत क्रश कर लेना है बारीक, और उसमें हमने हाथ पे थोड़ा ग्रीस करके उसके बॉल्स बना लेने हैं। उसे सेवियों के साथ रोल अप कर देना है और उसे हमने फ्राई करना है। मैंने शैलो फ्राई किया है, एक से डीप फ्राई भी कर सकते हैं। सो इट्स ऑप्शनल आपको कैसे करना है। मैंने शैलो फ्राई किया है। आप इसे चपटा भी बना सकते हैं, कटलेट का शेप भी दे सकते हैं। सही ऐसे हमने छोटे छोटे किए हैं, और इसे हर सब बाजू से हमने इसे क्रिस्प बना लिया है। ये एक मैंने बड़ी साइज़ में, कटलेट की साइज़ में भी बनाया है। सो देखिए आपको किस तरह ये अच्छा लगता है। पोटैटो पॉप्स बहुत ही इजी हैं और जल्दी बन जाते हैं। कॉर्न की सीज़न है, कॉर्न बड़ा प्यारा लगता है खाने में। सो इन्जॉय कीजिए इसका चीज़ी फ्लेवर विथ पोटैटो, एंड कीप वॉचिंग माई डिशेस। अगर आपको मेरी डिशेस अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। नोटिफिकेशन को भी क्लिक कीजिए देखते, और जैसे ही मैं अपनी नवी डिश अपलोड करूँगी आपको पता चल जाएगा। एंड डोंट मिस माई टिप ऑफ द डे। आज की टिप ऑफ द डे है, हम भिंडी फ्राई करते हैं तो उसमें चिपचिपा हो जाता है बहुत। भिंडी फ्राई करते करते वो एक दूसरे से चिपक जाते हैं। सो उसमें अगर आप आधा लेमन जूस डाल देंगे फ्राई करते टाइम, तो आपकी भिंडी क्रिस्पी बनेगी और वो एक दूसरे के साथ चिपकेगी भी नहीं। So keep trying my tip of the day also. This is Kavita Bhaktiyani. I'll be back soon with new dishes, with some fusion, with some twist. So keep watching. Till then, enjoy. Jai Mata Di. Take care.